माँ देखो मैं कितना ऊंचा कूद सकता हूँ। संभल कर बेटा, दूर मत जाना। माँ, माँ आप कहाँ हो? चीकू इधर आओ बेटा। माँ मुझे डर लग रहा है। काश माँ यहाँ होती। चीकू बेटा, मान में आ। डर मत बेटा, माँ हमेशा तेरे साथ है। माँ अब मैं कभी दूर नहीं जाऊंगा। माँ का प्यार दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। मुसीबत चाहे कितनी भी बड़ी हो, माँ हमेशा अपने बच्चे को ढूंढ ही लेती है। अगर आपको ऐसी दिल छू लेने वाली कहानियां पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही इमोशनल स्टोरी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।